दोस्तों, अगर आप भी अपना घर बनवा रहे हैं तो सावधान हो जाएं। जो वीडियो में अभी आपको दिखा रहा हूं, यहाँ पर जो कॉलम कास्टिंग किया गया है, इस कॉलम की ट्रायंगल बना दिया गया हुआ है। क्या रीजन है, किसकी गलती है, आगे जो भी वीडियो आने वाली है उसमें हम इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। फिलहाल अगर आपका भी कुछ इस प्रकार का काम है तो ऐसे कामों से बचें। ऐसे काम से बेहतर है आप लोड बेयरिंग घर बना ले। ऐसे जो कॉलम है इसका कोई भी काम नहीं होता है। तो आप अपने पैसे में आग मत लगाइए। अपने आपका जो भी वर्क चल रहा है उसको सही तरीके से करवाएं। घर मकान से रिलेटेड जो भी काम किए जाते हैं उसका प्रैक्टिकल वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करता हूं। तो ऐसे जानकारी लेने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें और इस वीडियो को लाइक कर दें।